हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं मॉडलिंग क्ले से बेबी एलिफेंट बनाने जा रही हूँ। इसके लिए मैं एयर ड्राइंग अल्ट्रा लाइट सॉफ्ट मॉडलिंग क्ले यूज कर रही हूँ। ये क्ले मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। चलो फिर बनाते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू।